के अंदर नस दब जाना, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस। अभी बच्चों पे पढ़ाई का बर्डन ज़्यादा होने की वजह से सबसे मेन चीज़ क्या होता है कि बच्चे जो हैं अभी कई ऑनलाइन क्लासेस ज़्यादा पढ़ रहे हैं, तो उसकी वजह से, मोबाइल की वजह से इन बॉडी का जो पोर्शन होता है, बच्चे टेढ़े होके बैठते हैं तो चक्कर आना, हाथों में झुंझुनाहटपन आना, पूरे गर्दन से लेके पूरे पैर में और ये पूरे हाथ में दर्द आना शुरू हो जाता है। इसकी वजह से हाथों में सुनपन आना और कई बार आइज पे भी फर्क पड़ता है, कम दिखना, और पोस्चर जो होता है रीढ़ की हड्डी थोड़ी तिरछापन पे आ जाती है। तो उसके लिए कहीं भी आपके कोई भी एक्सवाइजेड शहर में आप होते हैं तो वहाँ आप किसी फिजियोथेरेपिस्ट से मिलके, एक ट्रैक्शन होता है जो कि ट्रैक्शन हम लोग लगाते हैं, फिजियोथेरेपिस्ट होते हैं, तो इस ट्रैक्शन के जरिए गर्दन की जो हड्डी होती है C1, C2, C3, C4, C5, C6 और C7 हड्डियों के 7 गुट के होते हैं। उसके अंदर कहीं से भी जो नस दब जाती है वो MRI के थ्रू देखी जाती है। हम लोग जो होते हैं उसको डाइजेस्ट अंदाज से करते हैं क्योंकि हमारे पास में एक अनुभव के तौर पे होता है। अब जैसे कल इन बेबी की स्थिति थोड़ी ज़्यादा स्थिति खराब थी, आज ठीक है, कल अपन ने थेरेपी करी, उससे काफ़ी अच्छा उनको रिलीफ है। आज अपन ने नेक्स्ट थेरेपी करी है, कल इनकी स्थिति बड़ी ऐसे नहीं थी, चक्कर आना, अच्छा, और आज ठीक है। अब खैर पढ़ने वाले बच्चे हैं तो इनको अपन ये भी नहीं कह सकते स्टडी तो बहुत ज़रूरी है। तो अब एक पोर्शन होता है, जैसे कि अब अक्सर बच्चे जो बैठते हैं, अब आप बैठो, अब इनको सिर्फ एक हिदायत ये दी जाती है कि जितना होती कोशिशें रीढ़ की हड्डी आपने सीधी रखनी है, जितना होती कोशिशें गर्दन अगर आप पढ़ते समय स्ट्रेट बैठे तो ही जाके ये लेवल अपना एक्यूरेट आता है। अक्सर कई बार बच्चे गलती ये करते हैं, बच्चे हुए, बड़े हुए, काफी जने यूं पोस्चर अपना रिलैक्स करके बैठ जाते हैं, तो रिलैक्स होके बैठने से मोबाइल को यूं रख रहे हैं तो उसकी वजह से ये सर्वाइकल दर्द होता है। ये कोई बड़ी बीमारी नहीं है, बीमारी छोटी सी, लेकिन इसको हवा बना दिया जाता है। तो इसी चीज के लिए आपने सबसे पहले मोबाइल जो है चलाते हैं, हाँ पढ़ना जरूरी है, कैरियर बहुत जरूरी है, तो मोबाइल आप जैसे चलाते हैं तो मोबाइल रखने का जो तरीका होता है अक्सर, हाँ बेटा, अब आपने इस तरीके से मोबाइल को स्ट्रेट रख के चलाना है और सबसे मेन चीज है पलंग के ऊपर बैठ के नहीं पढ़ना है। पर पेरेंट्स से ये मेरी गुजारिश है कि आप बच्चों के लिए टेबल और चेयर की व्यवस्था करें घर के ऊपर, और पलंग के ऊपर नहीं पढ़ना है, जिससे कि आपकी रीढ़ की हड्डी बच्चों की थोड़ी सी खराब ना हो, पोस्चर अपना सीधा रहे। बच्चा अगर आपका स्टडी कर रहा है, जमीन में बैठा है और अगर वो पलंग बैठा है तो आप उसको मना करें कि भाई आप स्टडी करते हैं तो सीधे बैठ के ही करें ताकि अपनी रीढ़ की हड्डी सीधी रहे। रीढ़ की हड्डी सीधी रहेगी तो ही जाके स्पॉन्डिलाइटिस से अपन जीत पा सकते हैं, अन्यथा तो इसका दूसरा इलाज नहीं है। ट्रैक्शन है तो इसका लगाने का तरीका ये होता है, ये आपके हर फिजियोथेरेपी सेंटर के अंदर अवेलेबल होता है और करीब करीब हर शहर के अंदर होता है। बहुत इजी तरीका है इसको लगाने का। गर्दन नीचे, ये 10 सेकंड का 10 मिनट का होता है, 2 सेकंड का होल्ड होता है। अच्छा। 2 सेकंड होल्ड पे रखते हैं, 10 सेकंड के अंदर ट्रैक्शन ये स्टार्ट हो जाता है। 10 सेकंड के लिए खींच के रखता है बॉडी को, गर्दन की हड्डी को स्ट्रेच रखता है 10 सेकंड के लिए और 2 सेकंड के लिए होल्ड नीचे आ जाता है। ये आपके हर शहर के अंदर फिजियोथेरेपी सेंटर के अंदर आपको सुविधा मिल जाएगी और हर फिजियोथेरेपिस्ट से ही आप ये गाइडलाइन के थ्रू आप फॉलो करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और अच्छे बढ़िया फिजियोथेरेपिस्ट हर जगह होते हैं और हर जगह कोई ना कोई फिजियोथेरेपिस्ट आपको अच्छा गाइडलाइन देगा। और ये कितने टाइम करना पड़ता है? ये वैसे तो 3 दिन बराबर, अगर किसी भी आप सेंटर में जाके फिजियोथेरेपी से 3 दिन अगर आप ट्रैक्शन करवा लेते हैं तो 100% हो जाता है। और कुछ एक्सरसाइज होती है, अब इस तरीके से जैसे बॉडी को यूँ सीधा रख के आप ऐसे सीधा यूँ 10 दफ़ा पूरी प्रेशर से बॉडी को यूँ जोड़ देना है। 10 तक की गिनती गिननी है मन के अंदर, इस तरीके से बॉडी को स्ट्रेच करना है। 1 2 3 4 5 7 8 9 10 इस तरीके से, फिर रिलैक्स, फिर अपने को 10 दफ़ा ये कर खींचना है। इसी तरीके से अंटा आपको सीधा है ना, ऐसे बैठ के सीधा आपको बिल्कुल स्ट्रेच सामने जैसे बॉडी को धक्का देते हैं।
10 तक इनके मन में गिनते फिर रिलैक्स हो। ये आप पहले से कैसे है कल से वो आप बताओ। कैसा लग रहा है बेटा पहले से? पहले से सही है। अच्छा, पहले कैसे कैसे महसूस होता पहले? पहले चक्कर आ रहे थे बहुत और सर में भी बहुत ज़्यादा दर्द था। अच्छा अच्छा, इन्होंने कुछ किया तो ठीक हुआ, बहुत अच्छा। हाँ आप थोड़ा सेट कर दो, सीधी लेट हो जाए, सीधी लेट हो जाए। रिलैक्स, अब आप मुझे देखो। कोरोना में बहुत आम हो चुकी हुई है ऑनलाइन। हाँ वो उसी वजह से काफ़ी थोड़ा सा दोनों हाथ पीछे, गर्दन ऐसे, शोल्डर फ्री, रिलैक्स, बिल्कुल फ्री, बस फ्री। ये नेचुरल एक्यूप्रेशर पॉइंट होते हैं, ये सिर्फ एक जानकार अनुभव आदमी कर सकता है, कृपया आप घर पे ट्राई ना करें। बिल्कुल बिल्कुल फ्री, बैठ जाओ बस। ओके